अभी अभी बहुत ही क्रीपी चीज़ हुई। सांता क्लॉज आया था हमसे मिलने के लिए। प्रियंका उसने क्या बताया? व्हाट इज दिस? सो बेसिकली इट्स अ वेलकम ड्रिंक इस रेस्टोरेंट की और इसका नाम है अमूश बूश। छी She's saying छी। कितना साउंड कर रहा है। And the burping girls will start there. अच्छा लेकिन हाँ उस ये एक शॉट में ख़त्म करना है तभी वो टेम्परेचर उसका 2 वाला पता So we चलेगा। have to take this in one go. 1 2 3 Merry Christmas guys. Hello. So welcome to our brand new episode of Burping Girl. Well आज का हमारा जो एपिसोड है वो बहुत स्पेशल है बट ओहिनी आई वांट टू आस्क कि क्यों स्पेशल है यार। हम लोग बाय द वे मैं बता दूं कि हम लोग ला मेरिडियन आए हैं। When people come to the hotel and they see this marvelous Christmas tree, which is not only a celebration of Christmas, it's also unlocking a new story. On this episode of The Burping Girls, we will be doing a Christmas special at Le Méridien, New Delhi. आगे इस पूरे वीडियो में देखिए यहाँ का स्पेशल माउथ वाटरिंग इंडियन avant-garde cuisine, जो कि अपने आप में एक बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस है. So stay tuned to know the very best of Merry Christmas on The Burping Girls. ला मेरिडियन में बहुत ही स्पेशल ये क्रिसमस ट्री है जिसके अंदर हम लोग खड़े Exactly. हुए हैं। इट्स वेरी ब्यूटीफुल। इट्स लाइक जो उन्होंने बताया हमको द सेंसेशंस एंड एवरीथिंग यू कैन फील। इट्स एन एक्सपीरियंस ऑल टुगेदर फॉर यू। इट्स ब्यूटिफुली डन। इट्स एन इंस्टॉलेशन वेरी ब्यूटीफुल। बहुत अच्छे से डेकोरेटेड है, बहुत इट्स सुंदर नॉट है। दैट टिपिकल क्रिसमस ट्री जो होता है वैसा नहीं है। इट्स कम्प्लीटली डिफरेंट ग्लास बीट से बना हुआ एंड हमको समझ में आ रहा है कितना ब्यूटीफुल है ये सब एक्सपीरियंस। और इसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि हमको टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए और हमें सीधा खाने के लिए जाना चाहिए क्योंकि मुझे बहुत भूख लग रही है। मैंने कुछ नहीं खाया है। ओही प्लीज चलो। Let's go. Let's go. Food. That's what we need. इस रेस्टोरेंट में बहुत ही इनोवेटिव चीज़ों के साथ इनोवेटिव नेम्स हैं जिनको प्रोनाउंस करने में हमें 1 घंटा लग रहा है। समझना पड़ रहा है कि इनको कैसे प्रोनाउंस किया जाता है। Not that we can't, it's just that we're having fun. So it just 12th क्लास के लिए रट्टे मार रहे हैं। okay. So I'll tell you what we have to do. Basically the concept is कि जैसे इनका रेस्टोरेंट का नाम है ऑदे मॉनसून। ऑदे मॉनसून जो फीलिंग देता है मॉनसून के पहले की आने वाली गर्मी और मॉनसून के बाद वाली थोड़ी ठंड। एंड द बर्पिंग गर्ल्स विल स्टार्ट देयर। अच्छा लेकिन हाँ उस ये एक शॉट में ख़त्म करना है तभी वो टेम्परेचर उसका 2 वाला पता So we चलेगा। have to take this in one go. 1 2 3 आई डोंट लाइक इट। It's रायता। मुझे नहीं पसंद आया। नहीं, अच्छा नहीं। आई टेल यू जब मैं इसको क्या starting feeling में- हुई? मैं क्या बे- feeling हुई? feeling Feeling exactly। बताओ। जब मैंने इसको पीना स्टार्ट किया ना मुझे थोड़ा गरम गरम सा हुआ और जैसे वो खत्म हुआ ठंडा हो गया। मैं बस वेट कर रही थी कि ठंडा कब आएगा। हाँ, मैं भी एकदम नीचे ये नीचे जाके यार मजा एकदम नीचे 1 सेकेंड के लिए ठंडा फील हुआ। टेस्टलेस आई डोंट लाइक इट। नो इट हैज़ अ वेरी टैंगी टेस्ट। थोड़ा सा टैंगी सार टेस्ट है इसका, तभी मैंने बोला रायता। बट how much will you give it? 3 I would still give it like a 6. Are you serious? Because to start, हाँ, बिकॉज टू स्टार्ट मेरे लिए मुझे ऐसा लगता है स्टार्ट करने के लिए आई थिंक इट्स कंफर्टेबल थोड़ा कंफर्टेबल है पीना। इट्स नॉट वेरी पंजेंट इसलिए सही था मेरे लिए। पता मेरी ये जो है ये है तंदूरी चिकन टिक्का, बेसिकली चिकन डुओ। दिस इज लैम्ब गलावटी विद पराठास, मालाबार पराठास एंड स्वीट चटनी, स्वीट अनियन चटनी। और वो जो है वो है बर्रा लैम्ब बर्रा, तंदूरी लैम्ब बर्रा विद सम क्रिस्पी पराठास एंड सम चटनी ओवर देयर। और हम अब रुक नहीं सकते हैं क्योंकि ये बहुत भूख लग रही है और मैं को ना सैलिवेटिंग। स्टार्टर्स इज गुड, अमेजिंग। इज गुड। तो तुम स्टार्टर्स को कितने रेटिंग दोगी
अभी तक जो तुम्हारी प्लेट में था? Mutton Galavati for me will be like a 8 on 10, and the tandoori is a 9. It's clearly a 9 क्योंकि बहुत amazingly cooked है. It's slow cooked again और burnt charcoal में बहुत अच्छा fusion है. The taste is really nice. So I would definitely give it a 9. And what about the tikkas? What about the tikkas? आई लव इट. मुझे इससे ज़्यादा ना रेड वाला पसंद आया है. इसको मैं 9 दूंगी, 9 on 10. और इसको मैं लाइक स्टैंडर्ड 7. Hey, but what is this? Innovation के लिए full marks because this jelly raita wins it. ओहो, 10 on 10. It wins it. 10 It wins on it for 10. us. बहुत सही है. Avogad Indian cuisine है. Indian flavors हैं, but presentation and the kind of preparation that they do is quite unique. बहुत different है. It has an amalgamation of European presentation. बहुत सुंदर है. तो प्रियंका के पास है चिकन. एंड आई लव चिकन. बताओ इसके अंदर रोल्स Rolls है. सो रोल्स, इसके अंदर चीज़ और वो सब सॉर्टेड है उसमें. और ये मुझे बहुत एक्साइटेड दे रहा है यार. जिस तरीके से उन्होंने, मुझे लगा पता नहीं क्या है, बस वो जो बोल के क्या खिचड़ी है ये. एक्साइट हो गई. मैं खिचड़ी आई देख लव के. खिचड़ी यार. मुझे हाँ, खिचड़ी बहुत but ये पसंद है. खिचड़ी बहुत ही ज़्यादा आलू पैटी टाइप दिख रही आलू, है. हाँ ये बहुत ना Nice. Duck breast है ये, which is glazed with sweet onion sauce, and there is something like wasabi. I'm not sure. I will try and tell you what is it. कैसा टेस्ट आ रहा है इसका? इसका टेस्ट टिपिकल चिकन जो होता है ना, वही नहीं वो है. इसका मुझे लगता है कि लाइफ सेवियर ये ग्रेवी था. मतलब मुझे ना यू नो द चिकन हैज़ टू बी मैंने स्पाइसी. इसको और बार बार बोला था कि चिकन का अपना कोई टेस्ट नहीं होता है, मत ले. और इसने चिकन लिया तो द Okay. मीट इज एग्जैक्टली वेरी वेरी कंफर्टेबल. जैसा होता है चिकन टेस्टलेस, बिल्कुल वैसा है. खिचड़ी का फ्लेवर अच्छा है. खिचड़ी इज लाइक मसाला ओट्स. और इनका कन्फेशन यही है कि इनको चिकन इतना अच्छा नहीं लगा. तुमने चिकन को कितना मार्क्स दिया था? आई फॉरगॉट. 3. Chicken is 3 for 3 on 10. My duck was 3 like two birds. इसलिए कि 2 birds in like अगर हमें दोनों birds में से किसी एक को Compare, चुनना हाँ. हो तो मैं duck बोलूँगी, आप लीजिएगा because duck का मीट बहुत अच्छा था. हम लोग पूरा सफा चट कर चुके हैं खाना. और डिज़र्ट जो था like you can't see pineapple in the rabdi now. Pineapple is in our stomach. बट पहले वाले शॉट में देख लेंगे ना ये लोग. देख लेंगे ये लोग. हाँ, ठीक है, ठीक है. मैं थोड़ा lost भी हूँ. अच्छा, खाना चढ़ गया है इसको. मैंने फिर Our हाथ खड़े कर दिए कि सॉरी our मैं नहीं खा experience of सकती. the food was very overwhelming. बहुत अच्छा था, मजा Overall, आया. हाँ. Overwhelming Starters था. and all, I क्योंकि like it. बहुत ज़्यादा thoughtful है इनका presentation और Creativity, innovation. It's nice, it's nice, it's very good and commendable. मजा आया हम लोगों को और बहुत extravagant है. तो बेसिकली अगर मैं तुमसे वही नहीं पूछूं, तुम क्रिएटिविटी और इनोवेशन पे कितने मार्क्स दोगी टोटल सबको मिला के, डेजर्ट, स्टार्टर और मेन कोर्स, कितने रेटिंग I think दोगी? I'll go. I'll give them an 8. An 8 is a fair score. I'll give 8.5, 9 बिकॉज मुझे इनका इनोवेशन, क्रिएटिविटी, क्योंकि यूजुअली बाहर अगर आप But जाओगे for तो वो me, नहीं इतना innovation मिलेगा. It's the true spirit of Christmas, isn't it? Yeah, definitely. And we can feel it that it's going to come now, finally. Yes. What is the event that's there today? So today we are doing a Christmas trail. This is something really unique because a lot of people celebrate Christmas but they don't really know what Christmas is all about and what are the various things you can do. So we put together a trail, and especially for families to come together and enjoy. Yeah, so the first stop is the Christmas tree, where the storyteller talks about Christmas and about the Christmas tree, about the decorations, why stars, etc., and it sets the mood for Christmas. And then we take our guests to the Longitude Bar, which is our coffee hub. And there they have a great experience of doing coffees, where our barista is actually making Christmas specials with stars and all the jewels for Christmas. So after they finish this, the adults move on to the bar where they learn about what is a typical Christmas punch, how do you make a Christmas drink,
So they learn this, and the children go and try their hand at the culinary art. So they learn how to decorate cupcakes, beautiful things, everything that's beautiful. So they are playing around with the chef for a bit, and then is the master spot for Christmas, where the chef actually demonstrates turkey carving. So the turkey carving happens, a Christmas dinner is laid out with all the typical traditional Christmas items, and all this while the storyteller is actually telling us the relevance of why and what and how Christmas is celebrated all over the world. We wish you a Merry